हे गाइस, तो कैसे हो? मैं हूँ हमदन भाई, अभी है दीदी के घर पे नेपाल पे। और अभी सुबह सुबह हम लोग ड्रोन उड़ा रहे हैं। गांव का नेचर होता है, कैप्चर कर रहे हैं सुबह सुबह। कैसा दिखता है आप सभी को दिखाते हो, वीडियो में बने रहो गाइस। चलो ड्रोन उड़ाते हैं। लेट्स गो। जरा तू बन जा मेरा सांवर, लट जाने दे मुझे, बन जोगी तेरे प्यार में मिट जाने दे मुझे। तू